दोस्तों मेरे YouTube चैनल मीडी टेक पे फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कंप्रेसर के बारे में। कंप्रेसर का क्या काम होता है, कंप्रेसर हम लोग क्यों लगाते हैं, और कंप्रेसर में किस तरह लगाना चाहिए और कौन सा कंप्रेसर लगाना चाहिए। तो दोस्तों आप मेरे वीडियो को लास्ट तक देखिए। और कुछ कारणवश से हम वीडियो नहीं अपलोड कर रहे थे, दिल्ली गए थे, उसके बाद दिल्ली से आए तो मेरा तबीयत सही नहीं रह रहा है, तो इसलिए वीडियो लेट से अपलोड हो रहा है। कोशिश करेंगे दोस्तों वीडियो रोज़ अपलोड हो कल से। तो इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कंप्रेसर के बारे में। तो मेरा कुछ वोकल आप इसमें डाल लिए हैं, वो थोड़ा सा आप सुनिए। तो ये मेरा वोकल है, तो यहाँ से देखिए, तो ये मेरा वोकल बज रहा है। इसका थोड़ा सा आवाज़ हम बढ़ा देते हैं। थोड़ा सा आवाज़ पतला कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। अब इसमें हम कंप्रेसर की बात करते हैं। तो कंप्रेसर का काम ये होता है कि जो मेरा फ्रीक्वेंसी देख रहे हैं, तो इसको कंप्रेसिंग करता है कि देखिए कहीं सिंगर, फिर इसको जूम करके बताते हैं। देखिए इसका लेवल कहीं कम है, कहीं बेसी है, छोट है, बड़ है। तो इस टाइप से जब गाना रिकॉर्ड हो जाता है तो हमें क्या करना चाहिए, तो इसलिए हम कंप्रेसर लगाते हैं कि आवाज़ का लेवल एक होता है। कंप्रेसर का दूसरा कोई काम नहीं होता है कि वो कुछ नहीं करता है, बस यही काम करता है कि साउंड का लेवल मतलब सही करता है, बराबर करता है, उसको अपना प्रेशर डाल के उसमें वो सही करता है। तो इसलिए हम कंप्रेसर लगाते हैं। इसको हम आपको दिखा देते हैं कि क्या काम करता है लाइव। तो यहाँ तो हम लगाते हैं इसमें, लेकिन इसमें लगाएंगे तो आपको डिटेल्स मालूम होगा कि आखिर कंप्रेसर क्या करता है। तो इसमें हम आते हैं, देखिए यहाँ से प्लगइन्स इसमें कंप्रेसर होगा, डायनेमिक में कंप्रेसर। तो देखिए एक कंप्रेसर का प्री सेट सब अंदर है, उसमें से आप कुछ भी डाल सकते हैं। हम सॉफ्ट लेडी वोकल डाल रहे हैं, ठीक है। यहाँ से हम इसको कट कर दिए। देखिए अब यहाँ से बजाएंगे तो देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको कम कर देते हैं, इसको भी कम कर देते हैं, ठीक। तो मेरा ये वोकल को ये जो फ्रीक्वेंसी देखिएगा ये ऑटोमेटिक यहाँ से हम प्रोसेस करेंगे। देखिए अब इसको बाद यहाँ से हम इसको कुछ नहीं करना है, सिंपली इसको हम जूम करते देखिए। तो कुछ तरह मेरा वोकल बराबर हो चुका है। रंगा बेगोरिया परदेसिया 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 परदेसी। तो ये जब जो देख रहे हैं कंप्रेसिंग ये कर रहा है, तो पूरा आवाज़ पे ये खींच लेता है, आवाज़ को अपनी तरफ है कंप्रेस कर लेता है। तो जो इफेक्ट लगाए तो हमें कम लगाएंगे, जिसमें हमें ज़्यादा जब ये लगा दिए तो थोड़ा ज़्यादा ये मान रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा कम करेंगे कंप्रेसर इसमें। तो फिर से आएंगे और यहाँ से हम फिर से वही करेंगे कंप्रेसर। यहाँ हम देख लेते हैं, हाँ चलिए यहाँ से हम इसको थोड़ा सा बढ़ा देंगे, इसको भी थोड़ा सा बढ़ा देंगे और इसको थोड़ा सा डाउन कर लेंगे। अब इसको करके देखते हैं। रंगा बेगोरिया परदेसिया। तो इस टाइप के देखिए मेरा वोकल अब बनना चालू हो गया। परदेसिया धोतिया रंगा बेगोरिया परदेसिया। तो इससे क्या होता है कि कंप्रेसर से सिंगर अगर ज़्यादा आवाज़ में गाए, कम आवाज़ में गाए, तो एक अपने लेवल में कर लेता है। तो आपको हम यहाँ से लगाकर इसलिए बताएं क्योंकि देख लीजिए इसका फ्रीक्वेंसी पहले मेरा किस तरह था, अब किस तरह दिखाई दे रहा है। तब यहाँ से हम फिर आप हटा देते हैं और देखिए फ्रीक्वेंसी किस तरह है। और फिर हम यहाँ से लगाएंगे कंप्रेसर। चलिए तो डायनेमिक में बहुत सारा कंप्रेसर है, सब समझिए तो कंप्रेसर है, इसमें से आप कोई भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हम निंडो 4 के कंप्रेसर यूज कर रहे हैं। देखिए यहाँ से हम कर लिए। चलिए इसमें से आप कोई भी लगा सकते हैं, इसको थोड़ा सा कम कर दीजिएगा, बजाइएगा। अगर प्लेन बजाएंगे तो देखिएगा किस तरह बजता है। तो ये मेरा आवाज़ बांध कर बजा रहा है दोस्तों। तो इसलिए हम लोग कंप्रेसर लगाते हैं। तो गाना में कंप्रेसर लगाना मोस्ट होता है, इसलिए आप कंप्रेसर लगाइए, कोई भी कंप्रेसर लगा सकते हैं। इसमें बहुत सारा कंप्रेसर आप इसमें कंप्रेसर लगा सकते हैं, L1 L2 C1 C2 बहुत सारा इसमें है। जो भी आप यूज करना चाहते हैं वो आप लगा सकते हैं कंप्रेसर में। तो आप समझ गए होंगे कि कंप्रेसर हम क्यों लगाते हैं। गाना में कंप्रेसर लगाना
अधिकांश ज़रूरी होता है। वोकल अगर प्लेन रिकॉर्ड करें तो उसमें नहीं लगा सकते तो चलेगा, लेकिन म्यूजिक पे आप रिकॉर्ड कर रहे हैं तो कंप्रेसर लगाना बनता है दोस्तों। तो आज के वीडियो में इतना ही रहने देते हैं दोस्तों, क्योंकि मेरा तबीयत सही नहीं है इसलिए थोड़ा आवाज़ इस तरह हो रहा है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं दोस्तों फिर कल नए टॉपिक के साथ।